हेलो मिस्टर रोहिल जी, आपके लिए शायरी है रोहिल जी। ये शायरी सिर्फ आपके लिए। तो चलिए फिर शायरी को बेहदिल से स्टार्ट करते हैं रोहिल जी। क्यों किसी से इतना प्यार हो जाता है रोहिल जी, क्यों किसी से इतना प्यार हो जाता है, एक दिन का भी इंतज़ार दुश्वार हो जाता है। कि एक दिन का भी इंतज़ार दुश्वार हो जाता है, अपने भी लगने लगते हैं पराए रोहिल जी। कि अपने भी लगने लगते हैं पराए, जब एक अजनबी पर एतबार हो जाता है, जब एक अजनबी पर एतबार हो जाता है।